तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप इन्फी हॉट 40i फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकें। दोस्तों यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं, मोनो ऑडियो। यह सेटिंग आपके फ़ोन में डिसेबल होता है। इस सेटिंग को ऑन कर देना है, उसके बाद आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। ऐसे और कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग बताऊँगा जिसको करने के बाद आपका आवाज़ 10 गुना फास्ट हो जाएगा। तो यदि आप भी इन्फी हॉट 40i की आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो को पूरा देखना है। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद अब आपको आना अपन फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा। तो आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको मीडिया वॉल्यूम को फुल कर देना है। इससे भी आपका आवाज़ बहुत ही फास्ट हो जाता है। अब आपको ऊपर सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पर आपको सर्च करना है मोनो ऑडियो। अब आपको मोनो ऑडियो पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आने के बाद मोनो ऑडियो सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है, तो इस सेटिंग को ऑन कर देना। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका साउंड बहुत ही इंक्रीज हो जाता है। तो इस सेटिंग को डेफिनेटली कर देना है। अब आपको बैक आना है, यहाँ पर माई फ़ोन पर क्लिक करना है। उसके बाद नीचे बिल नंबर दिखाई देगा, आपको बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करना है। उसके बाद आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन इनेबल होगा, जो कि नीचे सिस्टम में मिलेगा। अब आपको यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन मिल जाएगा, डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको नीचे आना, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको दिखाता हूँ आपका इन्फी हॉट 40i फ़ोन के है। तो यहाँ पर नीचे आने के बाद आपको एक सेटिंग दिखाई दे रहा होगा, डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग भी आपके फ़ोन में ऑफ होता है। यह सेटिंग आपके मोबाइल का आवाज़ को बढ़ाने के लिए दिया होता है, लेकिन किसी को पता नहीं होता है। तो इस सेटिंग को ऑन कर देना। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका स्पीकर फटा हो, चाहे आपके साउंड से बिल्कुल आवाज़ ही नहीं आ रहा होगा, तो ठीक हो जाएगा। तो यही आपको 3 इम्पोर्टेंट सेटिंग करना है। उसके बाद आपका इन्फी हॉट 40i का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करेगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।